तो दोस्तों आज मैं पहुंच गया के गांव चुंदराड़ में, जो यहाँ पे महल के समीप है। और ये मेरी स्कूटी, और आज मैं आपको बताऊंगा अपना नेक्स्ट काम। तो आज ये मेरे साथ मेरे दोस्त अवनीश कुमार, जो मेरे साथ ही काम करता है। और ये देखिए मैंने टेबल टॉप का पॉइंट बनाया, और ये मैंने डाइवर्टर फिट किया है, और ये शावर गीज़र, और यहाँ पे मैं सीट का पॉइंट मैंने इंस्टॉल कर दिया है सारा। आगे अब मैं आपको नीचे पाइपिंग हुई है वो दिखाऊंगा। अब आज का काम मैं आगे क्या क्या करूँगा। टंकी फिट की है मैंने सिंटेक्स की दो, वो दिखाता हूँ आपको। इसको कहते हैं सिंटेक्स की टंकी ओरिजिनल, और ये मैंने रखी है 500 लीटर की। इसके साथ में स्कैन कोड भी आता है, जिसे प्लम्बर इससे फ़ायदा लेते हैं, जैसे उनको पैसे मिलते हैं। और ये आप देख सकते हैं CPVC फिटिंग, मिक्स PPR। और ये लोकेशन काम की